Jai Hind kids, today is your life science class and this is your life science book Smart Start STEM. In this book, open page number 21. Firstly, we will read this story and after this story, we will do an experiment on this story basis. Let's read the story. Sebastian's sister is making lemonade for him and his friends. Sebastian is a boy और उसकी sister उसके friends के लिए और उसके लिए lemonade बना रही है. The fresh lemons she is squeezing smell delicious. और जब वो lemon को squeeze कर रही है तो उनमें से बहुत delicious smell आ रही है. Soon his sister will bring out cups and a jug of lemonade full of ice. बहुत जल्द उसकी sister कुछ cups लेकर आई और lemonade से भरा हुआ जग लेके आई जिसमें आइस भी थी. But Sebastian can't wait. Sebastian से wait नहीं हुआ. He puts an ice cube in a cup and brings it outside. सेबेस्टियन ने कप में आइस क्यूब डाली और उसे बाहर लेके आया. बाहर कहाँ? सनलाइट में. He sets it on the picnic table and joins his friends to play soccer. उसने एक कप आइस क्यूब डाल के अपनी टेबल पर रख लिया और अपने फ्रेंड्स के साथ सॉकर खेलने लगा. Make a tent that will give Sebastian's cup of ice some shade and keep it from melting too quickly. अब हमें एक टेंट बनाना है जिसके अंदर हम एक कप रखेंगे आइस क्यूब डालकर और हमें चेक करना है कि वो जल्दी जल्दी ना पिघले. We will take two cups having each ice cube. We will keep first cup in the sunlight like Sebastian and we will keep another cup under the shade. हम टू कप्स लेंगे. दोनों कप्स में वन वन आइस क्यूब होगी. फर्स्ट कप को हम सनलाइट में रखेंगे जैसे सेबेस्टियन ने रखा है और सेकेंड कप को हम शेड में रखेंगे. फिर हम ऑब्जर्व करेंगे कि किस कप की आइस क्यूब जल्दी जल्दी मेल्ट हो रही है और किस कप की आइस क्यूब जल्दी जल्दी मेल्ट नहीं हो रही है. फॉर दिस एक्सपेरिमेंट वी आर रिक्वायर्ड two glasses, ice cubes and a big cardboard sheet for making tent. You can take hard paper sheets for making tent. First of all, we have to take a glass and keep an ice cube in it. Now we will keep this glass under this shade like tent. After 5 minutes, we will observe the size of ice cube. Now we will check. After 5 minutes, we will observe that the size of the ice cube gets smaller. Ice cube ka size chhota ho gaya pehle se. We will keep it in the shade again for 10 minutes. After 10 minutes, we will observe that a small piece of ice cube is left in the glass. Now put an ice cube in this glass, in another glass and keep this glass in sunlight. अब आपको एक glass या cup में एक ice cube डालनी है और इस cup को धूप में रखना है. We will wait for 5 minutes and after 5 minutes we will check what will happen. After 5 minutes what I have observed? I have observed that the ice cube's size becomes smaller. 5 minutes ke baad maine ye observe kiya ki ice cube ka size chhota ho gaya pehle se. Now again I will check after 10 minutes. Ab main 10 minutes ke baad fir se iska level check karungi. Let's see what will happen after 10 minutes. After 10 minutes I have observed that the ice cube has totally melted. Ice cube puri melt ho gayi hai in the sunlight.
दिस ग्लास वॉज कैप्ड इन द सनलाइट एंड दिस ग्लास वॉज कैप्ड इन द शेड बट यू विल ऑब्जर्व दैट द ग्लास विच वॉज कैप्ड इन द शेड हैज अ स्मॉल पीस ऑफ आइस क्यूब। इस ग्लास को इतनी हीट नहीं मिल पाई, ज़्यादा हीट ना मिलने की वजह से, टेम्परेचर ज़्यादा ना होने की वजह से इसमें आइस क्यूब का छोटा सा पीस रह गया और इसमें आइस क्यूब देर से पिघली। इससे हमें ये पता चलता है कि जब हम ग्लास में आइस क्यूब डालकर उसको शेड में रखते हैं देन आइस क्यूब धीरे धीरे मेल्ट करती है, और जब हम आइस क्यूब को ग्लास में डाल के उसको सनलाइट में रखते हैं तो वो बहुत जल्दी मेल्ट हो जाती है। इससे हम ये कह सकते हैं कि जब हमने इस ग्लास में आइस क्यूब डाल के उसको सनलाइट में रखा तब उसको हीट मिली, टेम्परेचर ज़्यादा हो गया, जिसकी वजह से आइस क्यूब जल्दी जल्दी मेल्ट हो गई। और इसको हमने शेड में रखा, इसको सनलाइट नहीं मिल पाई। और इस एक्सपेरिमेंट से हमें ये पता चलता है कि सॉलिड आइस क्यूब को हम लिक्विड में चेंज कर सकते हैं कब, जब उसे हीट मिलती है। Now kids, you have to do this experiment. Now we will do book work on page number 23. On the basis of the experiment, we have to fill these columns. Now we have to tell, जब हमने आइस क्यूब को टेंट में रखा 5 मिनट्स बाद हमने क्या ऑब्जर्व किया। हमने ऑब्जर्व किया आइस क्यूब का जो फुल साइज था वो थोड़ा सा छोटा हो गया, तो फुल साइज से हम इसको थोड़ा सा छोटा कर देंगे। और फिर टेंट में रखे हुए वो आइस क्यूब 10 मिनट्स बाद कैसा हुआ, 10 मिनट्स बाद वो और छोटा हो गया साइज़ में, है ना। और 15 मिनट बाद क्या हुआ, 15 मिनट्स बाद वो बहुत छोटा हो गया, राइट। ग्लास में रखा हुआ वो बहुत छोटा हो गया था, एंड जो आइस क्यूब हमने सनलाइट में रखी हुई थी अगर उसको हम 5 मिनट्स बाद ऑब्जर्व करेंगे तो क्या होगा, आइस क्यूब थोड़ी सी छोटी हो जाएगी, लेकिन जो आइस क्यूब शेड में रखी थी और जो सनलाइट में रखी हुई है, सनलाइट में रखी हुई बहुत जल्दी जल्दी पिघलेगी, वो बहुत जल्दी जल्दी मेल्ट होगी, और फिर 10 मिनट्स बाद वो और पिघल जाएगी, राइट। एंड 15 मिनट्स बाद वो सनलाइट में बहुत छोटी रह जाएगी और सारा वाटर बन जाएगा। एक्सपेरिमेंट करके हमने ये ऑब्जर्व किया कि जब हम आइस क्यूब को शेड में रखते हैं तो उसके मेल्ट होने की स्पीड कम हो जाती है, और उसके बाद हमने ये बुक वर्क किया। ओके किड्स, नाउ यू हैव टू डू बोथ थिंग्स, एक्सपेरिमेंट विद बुक वर्क। ओके माय किड्स।